हेलो दोस्तों, कैसे हो। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रजनी रंजन ब्लॉग। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक एंड शेयर करें। आज मैं एक टेबल फैन का एक वीडियो बनाया हूँ, छोटा सा ब्लॉग। ये है तूफान कंपनी का टेबल फैन। लिया था मैं 1200 रुपये का। इसके ऊपर मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ। ये 40 वाट का है, 1400 RPM का है। मैं सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाता हूँ। टेबल फैन है। तो इसका हवा भी एकदम स्मूथ है। तो इसलिए मैं सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें माय चैनल को। टेबल फैन है तो इसका हवा एकदम स्मूथ आता है। हवा भी बहुत तेज़ इसका है। तो थैंक यू सो मच माय ऑल फ्रेंड।